क्या आप मुझे बता सकते हो कि ऐसा कौन सा जानवर है जो अंडे भी देता है और दूध भी? वीडियो कुछ बनाता ज्ञानी है, लोगों का फैक्ट माइंड कहना है वाला। कि ऐसा कोई जानवर नहीं है, लेकिन ऐसा जानवर है और एक नहीं है बल्कि एक से ज्यादा है। लेकिन आज हम सिर्फ एक सारी ही बात अच्छी करेंगे इन्फॉर्मेशन जो है देता है। बत्तख जैसे मुंह वाला प्लेटिपस। ये एक ऐसा स्तनधारी है जो अंडे देता है यार, और वीडियो अंडे पसंद से आए तो बाहर चैनल को आने के सब्सक्राइब बाद जरूर अपने कर देना। बच्चों को दूध भी पिलाता है। लेकिन उससे भी कमाल की बात ये है कि ये निप्पल से दूध नहीं पिलाता, क्योंकि इसके निप्पल ही नहीं होते, बल्कि इसके पेट पर मेमोरी ग्लैंड्स की नालियों से दूध रिस कर आता है Nice और video। खाल की दरारों में जमा हो जाता है या फिर पेट के बालों में जमा हो जाता है और यहीं से बच्चे प्यार से बहुत चूस कर अच्छी अपना वीडियो। पेट भर लेते हैं।